कभी कुंज पे कभी कदम पे हाथ नहीं ये आए। पकड़ो पकड़ो दौड़ो दौड़ो कान्हा भागा जाए, कभी कुंज पे कभी कदम पे हाथ नहीं आए। पकड़ो पकड़ो दौड़ो दौड़ो कान्हा भागा जाए, कभी कुंज पे कभी कदम पे हाथ नहीं आए। पकड़ो पकड़ो दौड़ो दौड़ो कान्हा भागा जाए, कभी कुंज पे कभी कदम पे हाथ नहीं आए। गोकुल की गलियों में मच गया शोर, गोकुल की गलियों में मच गया शोर। माखनो खाए गयो माखन चोर, माखन खाए गयो माखन चोर। नटखट नटखट नंद किशोर, माखनो खाए गयो माखन चोर। ऊंची सी मटुकिया में माखन धरो, आंगन में माखन बिखरो पड़ो। ऊंची सी मटकिया में माखन धरो, आंगन में माखन बिखरो पड़ो। ऊंची सी मटुकिया में माखन धरो, आंगन में माखन बिखरो पड़ो। ऊंची सी मटकिया में माखन धरो, आंगन में माखन बिखरो पड़ो। हरि जी इसका रोज का डोल, हरि जी इसका रोज का डोल। माखन खाए गो माखन चोर। नटखट नटखट नंद किशोर, माखनो खाए गयो माखन चोर। नटखट नटखट नंद किशोर, माखनो खाए गयो माखन चोर। माखन खाए गयो माखन चोर। आज महाराज एक सखी घर सो निकली, बुनंद को लाला बैठो अताई। नेक चिती तव नेक हसी, बीच की सौतिन सो लगाई। एक गोपी कहने लगी, कन्हैया कल तू हमारे घर आए के माखन खाए के बता। भगवान कहने लगे, गोपी मोते जिद मत करे, नहीं तो मैं तेरे ही घर आए के माखन खाऊंगा। गोपी कहने लगी, कल तू हमारे घर आए के माखन खा। दूसरा दिन भयो, आज कन्हैया माखन खावे का गए तो गोपी ने कहा करो मालूम है, चौरे में तो माखन की मटकी लटकाई दी और स्वयं छुप के बैठ गई। प्रातः काल को समय भगवान श्री भी सभी मित्र मंडली को लेकर, दाऊ भैया को लेकर के आज गोपी के महल में गए। भगवान ने देखा कि मटकी अकेली लटकी हुई है। ग्वाल बालों का झुंड बनाया और झुंड बनाकर के भगवान ऊपर चढ़ गए। भगवान ने जैसे ही हाथ डालो, सबसे पहले
माखन निकाल के दाऊ भैया को खिलायो, फिर श्री दामा को खिलायो, मधुमंगल को खिलायो। और जैसे ही भगवान ने एक लप्पा अपने मुख में दयो और जब तक दो गोपी दौड़ती हुई आई और आकर के सब लोग तो भाग गए, गोपी ने कन्हैया को हाथ पकड़ लियो। गोपी कहने लगी चल तेरी मैया यशोदा से शिकायत करूंगी। तेरी मैया कहती हमारे घर का माखन की कमी है, जाते हमारा लाला ते घर माखन खावे कहां जागो। आज मैं तेरी मैया तो रंगे हाथ बताऊंगी। गोपी पकड़ के लेके जा रही। गोकुल की गलियों में जब निकल करके गोपी जा रही थी ना, तो सामने से गोपी का पति आ रहा था। गोपी घूंघट मार करके जा रही थी। गोपी के पति ने दूर से कन्हैया से इशारा किया, भैया कहां जा रहे हो? भगवान कहने लगे माखन खाने के लिए जा रहा हूं। माखन खाने जा रहे हो? कहीं हाँ तो हमको भी साथ में ले चलो। भगवान ने इशारा कर दिया पीछे आ जाओ। गोपी का पति पीछे आ गया। अब तो गोपी भगवान के हाथ को पकड़ करके ले जा रही है। भगवान कहने लगे गोपी के यहाँ मेजा हाथ में बड़ी जोत दर्द दोहरो है, मेजा हाथ छोड़ दे, दूसरे हाथ पकड़ ले। गोपी मन में विचार करने लगी बालक है, गरम नरम कलाई है, दर्द होने लगा होगा, मुझे तो हाथी तो पकड़ना है। गोपी ने लाला को हाथ तो छोड़ दो और लाला ने तुरंत ही गोपी के पति को हाथ लेके मां के हाथ में पकड़ाए दो। पीछे से निकल करके भगवान मैया के पास में पहुंचे। मैया से जाकर के कहने लगी ओ मैया देख हम काऊ के घर माखन खावे का ना जाती, लेकिन ये गोपी है ना सब की सब झूठ बोलते हैं, हमारा झूठो नाम लगावते हैं। मैया यशोदा कहने लगी लाला तू अपने कमरे में जाकर के सो जा, देखती हूँ कौन सी दो गोपी आती है। अब गोपी रास्ता में जा रही है अपने पति के हाथ पकड़ के और रास्ता में कह रही है चल चल दारी के मैया से जाकर के रंगे हाथ बताऊंगी। गोपी अपने पति के हाथ को पकड़ करके और तुरंत ही मैया यशोदा के द्वार पर पहुंच गई और द्वार पर जाकर के कहने लगी ओ मैया अरे यशोदा देख तू कहती थी कि मैं लाला काऊ के घर माखन खावे का ना जातू, आज मैं ते लाला रंगे हाथ पकड़ करके लेके आई हूं। मैया यशोदा मन में विचार करने लगी मैं लाला तो भाई मेरे पास में हो है? जब गोपी के पास में इतने जल्दी कैसे पहुंचेगो? मैया यशोदा ने कमरा की तरफ देखो लाला अपने पलंग पर सो रहे हैं। मैया यशोदा बाहर निकली। गोपी चिल्लाने लगी तू कहती मैं लाला काऊ के घर ना जाती, तू कहती मैं लाला काऊ के घर माखन ना खाती। अब तो गोपी खूब चिल्लाने लगी। मैया यशोदा ने गोपी से कहा गोपी धीरे बोल धीरे। अब तो गोपी को बीपी और हाई है वो कहने लगी हाँ अब तो धीरे की कहेगी क्योंकि लल्लू रंगे हाथ पकड़ के लाई हो ना। मैया यशोदा ने कही गोपी के यहाँ ने कपने जा घूंघटे उठाए के तो देख कहते हाथ में मैं लल्लू को हाथ है कि काऊ और लल्लू को हाथ है। गोपी ने जैसे ही अपना घूंघट उठायो और देखो कि पतिदेव को हाथ में लगो है, एकदम गोपी ने हाथ तो छोड़ दो और चिल्लाती वही कहने लगी हे मरो तुम जाना कहते आए गए तो ना। भगवान नाना प्रकार की लीला करते हैं। धीरे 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 कुछ समय निकला।